साथियों, आज मेरी छोटी बहन चाचा से जिद करने लगती है कि चाचा मेरे लिए भी एक तितली वाली कुर्सी बनाओ, क्योंकि पड़ोसन वाली भाभी अपनी बेटी को नई कुर्सी दिलाई है। वो मुझे दिखाकर चिढ़ा रही थी। ये सुनते ही चाचा बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गए और तितली वाली कुर्सी बनाने लगे। और चाचा बोल रहे थे, क्या वो हमें बिल्कुल भिखारी समझती है? तुम भी दिखा देना कि हमारे पास भी एक तितली वाली कुर्सी है और कहना कि तुम्हारी कुर्सी से 100 गुना अच्छी है। वैसे आज तक मैं चाचा को इतने ज्यादा गुस्से में नहीं देखी हूँ, तो चाचा को समझाए कि इतना ज्यादा गुस्सा सेहत के लिए ठीक नहीं होता है। तो अब कुर्सी कंप्लीट होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा तेरे पापा मर जाएंगे अगर तूने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और